ingredients are the center elements of food preparations, which are locally and internationally sourced as per their seasonal availability. And we are also here today to launch the new song of Liza Mali. So let me tell you a little bit about this song. After making the audience groove to his songs like Baby Tera Frost Romance, Liza Malik is all set to release another party number, Love Don't Cost a Thing, featuring Malik Sahab and Himanshu Soni. Liza Malik, for the first time, will be heard in Punjabi, though the peppy number is available both in Hindi and in Punjabi. The name says it all, My Love Don't Cost a Thing. So, पहली बार मैंने पंजाबी अटेंड किया है. बहुत ही यूनिक किस्म का गाना है. हिमांशु सोनी जो अभी कलर्स पे छाए हुए हैं राम के अवतार पे, सी फीचरिंग इन द सॉन्ग विद मी. ही वाज काइंड इनफ टू बी देयर पार्ट ऑफ माय म्यूजिक वीडियो. फैसल मियां पोटुवाला है जो कि मुझे शायद उस टाइम से जानते हैं जब मैं दिल्ली से पहली बार बॉम्बे आई थी. तो बहुत सालों से हम चाह रहे थे कि साथ में काम करें, बट पहली बार मौका मिला. ही इज अ फैंटास्टिक फैंटास्टिक ह्यूमन बीइंग एंड बहुत ही अच्छे डायरेक्टर है. टीनो अरोड़ा, टीनो और मैं खुद को वापस शायद दिल्ली से जानती. ये जो पूरा एंसेंबल और एसोसिएशन है ये प्यार से हुआ है. सो टीनो अरोड़ा ने म्यूजिक दिया है और मलिक साहब इज रैपिंग. टीम के लिए the unveiling of the song is the pack. Student from childhood, and it was my mother's dream actually. And being a foodie, we always been to, and being a biker, we both are bikers, so we go to Karjat, we go to Panvel, we have eaten so many missiles, this, that, and end of the day we all are Indians, you know. So after having putting salt in the food, last uske baad jo cheez dalti hai wo hai pepper. So that thing came in our mind ki pepper is very important in Indian food. And then pint is a measurement normally which goes with all types of liquor or any mocktail, cocktails. That's the way pepper and pint came in our mind. Pepper and pint, basically it's not for you. Before you say pepper and pint, also reminds me of adventure. As you said, you both are bikers. Of course, yes. It is also a reflection of being adventurous. It is, yes.
pepper from a lot of places all over India, not only in India, but our chef has taken great interest in getting pepper from all over the world. And we have a huge content written by the chef on the same thing. So I would appreciate whenever you get an opportunity to go into the detail, you will be able to get the details about it. And our USP is just our food. That is what we want to focus on. So apart from the fact that we also have a bar out here, but our main USPs are food. The main concentration is only on food. You are the heart of Mumbai, which is Juhu. And of course, as you said, there is pepper from all over the world. So what is that one should try out, your special, your favorite dish or a mocktail or a cocktail, which is a must try at Pepper & Pint? From the cocktails point of view, maybe I haven't gone ahead because I don't go ahead and do the cocktails. I'm a plain drink whiskey guy. The other part is that from the pepper point of view in the food, yes, you've got a lot of spicy varieties out here. So you've got the red chili, chipotle, which comes in from probably Manipur and all. Then you've got the green pepper. The pizzas, we have a pepper and pine pizza as well, which gives you a lot of amount of peppers, a different variety of peppers on it. And there are many more things. Well, you will have to come down for yourself to evaluate what is your favorite dish out here. Tina, you firstly looked into all the details and been watching. You've been, you know, running helter-skelter, putting things together, interiors. You know, it's a very beautiful concept in terms of interiors. So, what is the concept that you all have designed up? Yeah, so I've been to many restaurants. So whenever we go, we eat food, we pay the bill, and we just leave. So after being so many places and so many part of India or out of India also, we have come across that restaurant should be like a home away home. You know, it should have a positive vibes. That's the way you can see interior is like a botanical vibes. Everywhere you can see greenery. It looks like a living room. So we always want that place should be very cozy, where people should be there for 2-3 hours, have a chat, have a drinks, have lot of conversation, maybe lot of reunion may take place over here. So this is a place where everyone will love to come to. We wish you all the best and congratulations, and wish you many more Pepper & Pint opening. Yeah, yeah. Thank you so much. Thank you so much, everybody. To be a part of this flagship outlet of ours. And yeah. Thank you very much. Yeah. Thank you. Cheers, guys. Thank you. Don't pass the thing. What is the song all about? And we have Himanshu featuring with you. Tell us about the whole concept of the song. See, I really love the tagline called Love Don't Cost a Thing. I truly believe from the bottom of heart that pyar aisi cheez hai na jise aap sone zevrat ya heere ya property se nahi khareed sakte ho. So love is something which is priceless. You give your girlfriend, girl or a man a lot of gifts and try to woo the person, that's not going to work. So for me, love don't cost a thing. It has to be pure from the bottom of heart. So it's story of my life, and one day we were just sitting and I just loved this tagline, and we thought let's make a song out of it. So Tinu created the song and Faisal Potuwala directed, and Himanshu, who's playing Ram in Love Kush Kisiya Ram on Colors, he's playing the lead with me in the song, and Malik Saab has rapped. So the ensemble is very different because Himanshu is absolutely from the television world. He's always played God, like Buddha before, Gautam Buddha, or now Ram. And I am in this profession doing all these pop songs and all that. And Malik is a Jat rapper. He's from Haryana, so he does rapping in Haryanvi. So the ensemble is fantastic. So yeah. So when you were shooting, I think we covered it a couple of months back. Yes. And it looks lovely, you know, and you were a very, very nice look. So tell us about your look, Lisa. I just wanted to keep it very hip and very English this time, and believe me that I styled myself. I didn't have any stylist or designer styling me. So the braids that you see is inspired by my gym routine, because I love doing those braids when I'm doing my workout and making my doles. And the fur jacket is one of my friends, which I borrowed because I liked her wearing that, and I thought we should incorporate that in the song. And the Lamborghini that you see behind me is also my friend's. So sab basically dosto ka pyar hai.
So love don't cost a thing, but प्यार ही प्यार है. We created the song and the look. यहाँ भी Pepper and Pine के साथ भी दोस्तों का प्यार है, I'm sure. So tell us about. See, hospitality and event industry or acting industry goes hand in hand. Is दोनों industry में you have to meet a lot of people and you have to be nice to everyone. And somehow I also have a hospitality background. We all know about it. So I joined hands with Mr. and Mrs. Jain, Leena and Kamleshji. They are wonderful people. The minute I came here, I saw the ambience and atmosphere and I thought, yeah, this is the kind of place I want to come. Although mera profession hai, which says a lot of music and dance and loud noise and you know, all that tamjham, but in personal life, I'm a person who wants to go to a place where I can have good food, nice martini or a cocktail, mocktail, and talk to the person I'm out with. Shor sharabe mein bahar jao, paise bhi kharch karo, that's not my scene. So Pepper and Pine is absolutely for people who love to come, talk, chill, and of course, all the best to Mr. and Mrs. Jain, Leena and Kamleshji. And I'm so, so happy to associate with them. क्योंकि कहीं ना कहीं लीना जी और मेरा पुराना कोई कार्मिक कनेक्शन रहा होगा. LENNALIZAA. सो अल्फाबेटिकली भी एक जैसा ही शुरू हो रहा है. और कहीं ना कहीं आई सी द वे शी कम्स एंड ग्रीट्स द स्टाफ. आई सॉ दैट हैपनिंग नाउ ऑल्सो एंड आई वाज टेलिंग पारुल दैट मुझे अपनी झलक नजर आ रही है, पुराने दिन याद आ रहे हैं. सो आई एम सो हैप्पी एंड प्राउड टू बी पार्ट ऑफ पेपर एंड पाइन. लीना, द एल्बम सेज लव डोंट कॉस्ट अ थिंग एक्चुअली इन अ वेरी प्रैक्टिकल लाइफ. डू यू फील लाइक यू आर थिंग्स ओके. आज के जमाने में देखा जाए तो सबको लगता है लव के पीछे कुछ ना कुछ कॉस्ट होना चाहिए. बट आई थिंक मैं ये 18-19 के एज से बहुत ऊपर निकल के 30 के अर्ली स्टेज में हूँ. एग्जैक्ट एज किसी को नहीं बताऊंगी. बट देन हैविंग सेड दैट, आई फील लव मोल भाव से नहीं होता है, या फिर होता है या फिर नहीं होता है. आप मोल भाव करके प्यार कितने दिन संभाल के रखोगे? कहीं ना कहीं इट विल शैटर एंड इट विल ब्रेक. बट द रियल लव विच शुड बी इनसाइड यू फॉर योर फ्रेंड, पेरेंट्स, मदर, स्पाउस, फॉर माई ऑडियंस, फॉर द मीडिया पीपल हु ऑलवेज सपोर्टेड मी, हैज टू बी अनकंडीशनल. नहीं, आई एम नॉट एन एक्सपेंसिव गर्लफ्रेंड सर. हिमांशु के साथ किस तरह का एक्सपीरियंस रहा मैम? क्योंकि उमर गांव में शूट चल रहा था उनका लव कुश का, कुछ डिफिकल्टीज आई डेट को लेके? बिफोर ही साइंड सिया के राम, आई थिंक सिया के लव कुश, लव कुश इज द नेम ऑफ दिस शो. अपोलॉजीज हिमांशु फॉर दैट. बिफोर ही साइंड दैट शो ही वर्कड विद मी इन दिस प्रोजेक्ट. सो उस वक्त एज सच कुछ डेट की प्रॉब्लम नहीं हुई, बट आज डेफिनेटली डेट की प्रॉब्लम है. बिकॉज हिमांशु बेचारे एक दिन में चार चार एपिसोड कर रहे हैं उमर गांव में, एंड शायद बैकअप के बाद वो आ पाए ना आ पाए, इट ऑल डिपेंड्स ऑन द ट्रैफिक. सो उस वक्त तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, एंड ही इज एन ओल्ड फ्रेंड, सो ही इज अ डार्लिंग. थैंक यू. Lisa, as usual, is so hot and so talented, being a singer and being a dancer. I just love all of her videos and all of her work, and I wish her best of luck for her new music video. And for Pepper and Pine, I mean, definitely we wanted some new hot places, crazy places, and glad that we have a new joint, which will be our favorite joint now onwards. Best of luck to both of them. Definitely let you know, we will give you our honest feedback कि गाना कैसे है. बाकी प्लेस का भी आई स्टिल हैव टू यू नो सी द प्लेस, आई हैव टू हैव द फूड, आई हैव टू एंजॉय द ड्रिंक्स, लिसन टू द म्यूजिक. सो इट इज येट टू यू नो कम इन माय माइंड. किस तरह की पार्टीज पसंद है करना? हाँ जी, किस तरह की पार्टीज करना पसंद है आप? पार्टीज यार, मतलब पंजाबी बंदा तो देसी गाने अच्छे लगते हैं, बट ऑब्वियसली दी एम्बियंस यहाँ का अच्छा है, फील बहुत अच्छी है, जो माहौल है वो आप लोगों के साथ ही बना हुआ है. इट्स अ गुड प्लेस, हैपनिंग प्लेस. थैंक यू सर. थैंक यू. सबसे पहले तो दोनों को बहुत सारी दिल से बधाई, और नाम ही इतना इंटरेस्टिंग है और जगह भी इतनी इंटरेस्टिंग है, तो हमारे लिए एक और अड्डा बन गया. आते रहेंगे यहाँ पर, और ये सभी जितने भी जुड़े हुए हैं सदस्य, उनको दिल से बधाई और बहुत सारी बेस्ट विशेस. और इनफैक्ट मैं यही कहूँगा कि आज उनका गाना लॉन्च होने जा रहा है, सिंगल, आई थिंक पहला सिंगल लॉन्च. जी, पहला सिंगल. वाह, क्या बात है. हिमांशु और इनका दोनों ही बहुत टैलेंटेड है. मैंने थोड़ा थोड़ा सोशल मीडिया पे कहीं सुनने का मौका मिलता है तो सुन पाता हूँ. और जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं, अनु मलिक जी की डॉटर हैं. अच्छा,
बार सिंगल लॉन्च होने जा रहे हैं, उसके लिए मैं दिल से बधाई देता हूँ। और सब घर घर में गाना बजे आपका, और हर महीने दो महीने में आपका गाना आता रहे, उसको इंजॉय करें। जितने भी म्यूजिशियन हैं, जितने भी म्यूजिक से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज सुने और शेयर करना बहुत ज़रूरी है। और एक कोई नई चीज़ आती है तो उसको सुने और स्वीकार करें, एक्सेप्ट करें और उसको शेयर डेफिनेटली करें। इससे सभी कलाकारों का एक मनोबल बहुत बढ़ता है। आपको बहुत सारे दिल से जो है और शुभकामनाएं। अच्छी बात है, बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैंने बहुत सुना है इसका कि दिल के बारे में बहुत डिफरेंट है, तो नाम भी डिफरेंट है। तो मेरी शुभकामनाएं पेपर एंड मिंट को, और जो म्यूजिक लॉन्च हो रहा है, कुछ नाम मैं भूल गया, लव डोंट कॉस्ट इट। कितनी सही बात है ना, लव डोंट कॉस्ट इट। ये तो हो जाता है, मिल जाता है। तो सबको यहाँ आइए, खाइए भी, और इतना शानदार म्यूजिक भी सुनिए। तो मेरी सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। ऑल द वेरी बेस्ट। सर, क्या है लॉन्च ऑफ पेपर एंड पाइन? यूनिक नेम है, क्या विशेष देना चाहेंगे? विशेष जिस तरह से यूनिक कॉन्सेप्ट है। उधर मत, नहीं मैं आ रहा हूँ, यहाँ से शुरू करूंगा ना, इन्होंने नहीं बोला था कि यहाँ से शुरू करना। ओके, इट्स अ यूनिक कॉन्सेप्ट एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट कि उनका ये जो यूनिक आइटम है, यूनिक नेम है, और जो यूनिक उनके डिशेस हैं, सब पॉपुलर हो जाएंगे अमंग्स नॉट ओनली अमंग्स सेलिब्स बल्कि अमंग्स ऑल द पीपल। एंड विशिंग देम ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो मच। थैंक यू। थैंक यू। सबको पॉइंट मिलना चाहिए विद सम पेपर एंड नो, इट्स नाइस। नई नई जगहें खुल रही है, तो इफ देयर फूड एंड देयर एम्बियंस एवरीथिंग इज गुड तो चलेगा। तो हमारी मुबारकबाद हर न्यू वेंचर के साथ है, तो इसके साथ भी रहेगी। सबसे पहले तो लीज़ा को बहुत बहुत बधाई, क्योंकि लीज़ा ऑलरेडी मेरे साथ बहुत काम कर चुकी है, और इनका जो लव जो एल्बम है अभी है, सिंगल रिलीज़ हो रहा है, मैंने देखा भी है और बहुत अच्छा है, पिक्चराइजेशन भी अच्छा है। तो मेरी बेस्ट विशेष लीज़ा के साथ हमेशा थी, आगे भी रहेगी। और आज जो ये पेपर एंड पिन का जो ओपनिंग है, उसके लिए भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। थैंक यू। मेरी फुल जो होल टीम है सबको मेरी तरफ से बहुत बेस्ट विशेज। और स्पीड रैकेट्स, लीज़ा मलिक, टाइम्स म्यूजिक, और बहुत अच्छा गाना है, मैंने आज शेयर भी किया गाना, और बहुत बहुत मुबारकें। कैंट सॉन्ग है। थैंक यू। No, this is such a common thing. Let's enjoy the music you're and there the place. Next to me, so I'm giving the opportunity for you. It's actually to enjoy the music, the place, and Mumbai is coming up with so many new places, and this is one of the best, I think. So let's enjoy and have fun. Yes. All the best. Let's go. Thank you so much. Thank you. Hello, everyone. So, sir, today लीज़ा मलिक के नए एल्बम का लॉन्च है, साथ ही साथ पेपर एंड पाइन का, क्या विशेष देना चाहेंगे? पेपर एंड पाइन को और इस सिंगल के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। इट्स अ वंडरफुल मोमेंट। और ये सिंगल के बाद में ये इतने सारे आए सिंगल कर करके कि पूरी दुनिया में तहलका करते रहे, और हम सब यूं ही मिलते रहें म्यूजिकली। एंड इट्स अ वंडरफुल मोमेंट टू बी हियर एंड गॉड ब्लेस। माय बेस्ट विशेस ऑलवेज, एंड क्रिएटिव एफर्ट्स शुड ऑलवेज बी रिवॉर्डेड। आई फील first to pepper and pint, I think it's about I think the first time ek restaurant ko kisi condiment ke upar name kiya gaya hai, to aane se pehle main google kar raha tha kitne kism ke peppers hote hain, aur research ke mutabik bahut kism ke peppers hote hain, to red, green, black, white, har color ka pepper hota hai, so I'm so happy to be a part of this wonderful evening and my best wishes always. Saath hi लीज़ा मलिक मैम ka bhi naya gana aa raha hai, jo kya wishes? बस मैं अभी फिलहाल तो अपने बेस्ट विशेज ही दूंगा कि बेस्ट विशेज, बट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू हियरिंग इट, एंड देन ऑफ कोर्स आई विल गिव माय एक्सपर्ट कमेंट्स आफ्टर दैट, बट माय बेस्ट विशेस ऑलवेज। थैंक यू सो मच। वेल, मेनी कांग्रेचुलेशंस टू पेपर एंड पाइंट। डेफिनेटली लुकिंग फॉरवर्ड टू स्पेंडिंग अ ग्रेट टाइम विद ग्रेट फूड, एंड
First of all, congratulations to Liza, my rock star, and I would like to wish her all the best. And definitely for her, jitna bhi kahe utna kam hai. So unka jo music video hai, we are all looking forward to having a great time and amazing video. Fabulous work, Liza. So proud of you. Lots of luck, love, and lots of success. Thank you so much. All the best. और congratulations. बिल्कुल ये तो मैं अपनी आवाज में दे सकता हूँ, ये 10-12 लोगों की आवाज में दे सकता हूँ. कभी शुरू. हाँ, माँ आज ही सड़क ही. अरे लीजा को देखा तो मेरा तो भेजा ही खुल गया. क्या बात है. हाँ, ये इंटरव्यू घर में भाभी तक भी पहुँचेगी. तो भेजा तो इधर खुला कि नहीं खुला, घर में जाके सर जरूर खुलेगा तुम्हारा. नहीं नहीं बिल्कुल, लीजा को ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से. और बहुत ही प्यारी लग रही है, प्रीटी लग रही है. और घर तारीफें दो. नहीं नहीं, घर में तुमने जो कुत्ता रखा ना वो भी काटेगा आज. कुछ छोड़ ना होने के लिए जरूर पिटवाएगा मेरे को घर में. सो ऑल द बेस्ट टू लीजा एंड पेपर एंड पेंट रेस्टोरेंट जो आज ही खुला है. और मेरी ढेर सारी दुआएं हैं कि दोनों ही सुपर सक्सेसफुल हों. चले, थैंक यू सो मच. See, Liza is a very talented, I can say she is a dear friend of mine as well. तो हम तो उसका एक जर्नी देखते हैं. 2006 से उसने जितनी भी एल्बम्स किए हैं, लोगों ने उसको बहुत प्यार दिया है. और मैं उसी तरह से आप सब लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि उसके इस एल्बम को भी आप वैसा ही प्यार दें. एंड अबाउट पेपर एंड पॉइंट, इट्स अ न्यू जॉइंट, सो वी ऑलवेज वेलकम द न्यू प्लेस इन मुंबई. और आप जैसे कि जानते ही हैं, बॉम्बे की जो स्पिरिट है वो पार्टी हार्डर होता है. तो ये जॉइंट जो होगा ये अच्छा करेगा, मुझे ऐसा लगता है. आई विश लॉट्स ऑफ लक टू देम. सुनाई नहीं दिया मुझे. हाँ, लीजा के म्यूजिक लॉन्च एंड पेपर एंड पाइन. यस, सो वेरी हैप्पी हियर टू बी हियर एंड टू बी विद लीजा एंड टू बी अ पार्ट ऑफ पेपर एंड मिंट एंड पेपर एंड पाइन. सॉरी गाइस. या एंड आफ्टर वेरी वेरी लॉन्ग टाइम आई स्टेप्ड आउट टू देम. सो सर, आज लीजा मलिक मैम का एल्बम लॉन्च है, साथ ही साथ पेपर एंड पाइन का भी. क्या विशेष देना चाहिए? बहुत ही शुभ अवसर है. मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन्स टू माई डियर फ्रेंड लीजा. एक्टिंग में तो सब जानते ही उनका महारत, बट सिंगिंग में भी शी इज़ लॉन्चिंग हरसेल्फ. एंड माई बेस्ट विशेज टू हर, टू द होल टीम ऑफ लव डोंट कॉस्ट अ थिंग. एंड मैनी बेस्ट विशेज टू पेपर एंड पाइंट ऑल्सो. इट्स अ ग्रेट वेन्यू विद ग्रेट एम्बियंस. सो यही उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे हम रोज़ाना और जितना ज़्यादा हो सके हम हैंग आउट करेंगे और पार्टी करेंगे. थैंक यू सो मच. वेरी हैप्पी राइट नाउ एंड आई विश हर मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन टू योर ट्रैक. और उससे अच्छी बात यह है कि ये मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है और इसने मुझसे बोला कि हिमांशु, मैं अपना पहला पंजाबी एल्बम, हिंदी तो बहुत किए थे, पहला पंजाबी स्टोरी लाइन वाला कुछ कर रहे थे, कुछ करने वाली हूँ और क्या तुम उसमें मेरे साथ कुछ करोगे? तो मैंने पूछा क्या कुछ करना होगा, तो बोली कि एक वीडियो बना रही हूँ बस, उसमें बस तुम मेरे साथ बस जो मैं बोलूँ वो करते रहो. ठीक है, मैं आई डू फॉर यू एनीथिंग यार लीजा. तो बस उसी का लॉन्च है और मैं खुद बेसब्री से उस चीज़ का इंतज़ार कर रहा हूँ कि ये वीडियो कैसा बना है. मैंने अभी तक देखा नहीं है, बट आई होप कि लीजा ने किया है तो ऑनेस्टली हमसे ज़्यादा. ऑल दीज मंथ्स, 4 महीने बाद रिलीज हो रहा है. ऑफ सीजन था तो हमने रिलीज करना ठीक नहीं समझा. ही वॉज द ओनली पर्सन हु केप्ट आस्किंग मी कब रिलीज करे, कब रिलीज करे, कब रिलीज करे. जितने में रिलीज का प्रोसेस हुआ, ये बेचारे राम बन गए. सो इनका भी नया शो जो चल रहा है कलर्स पे, उसके लिए भी ढेर सारी मुबारक. बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है. एंड ऐसे शायद कोई नहीं समझ पाएगा कि ये राम है कलर्स पे. और वीडियो पे ही इज लुकिंग सुपर डैपर एंड हॉट. सो अभी वीडियो हम लोग चलाएंगे और यूट्यूब पे तो रिलीज हो ही गया है. सो ही इज बीन वेरी स्वीट. सुबह से लेके रात तक ही वॉज सिटिंग ओवर देयर एंड शूटिंग विथ मी एंड वी डिड अ लॉट ऑफ चेंजेस एंड ऑल दैट. सो दोस्तों के साथ काम करने का यही मज़ा है. एंड टैगलाइन जस्टिफाई करता है, लव डोंट कॉस्ट अ थिंग. मतलब प्यार का कोई मोल नहीं है, भले ही वो दोस्ती हो या कुछ भी हो रहा है. प्यार प्यार होता है. प्यार प्यार होता है. प्योर एंड पायस. पायस, करेक्ट. सो कांग्रेचुलेशन लीजा फॉर यू टू यू टू टू यू देन यू कैरी ऑन. नहीं नहीं, वी विल कैरी ऑन इनसाइड. एंड उसके लिए भी कुछ विशेस है. सो पेपर एंड पाइंट लीना जैन और कमलेश जी का प्रोजेक्ट है. एंड दे आर वेरी वेरी क्लोज फ्रेंड्स ऑफ माइंड. एंड
पारुल मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, तो हमारी कॉमन दोस्त है, तो जब बात हुई एल्बम लॉन्च की और उनके लॉन्च वाले दिन की, सिंस आई हैव अ हॉस्पिटैलिटी बैकग्राउंड ऑल्सो एंड फूडी हूँ, अच्छा लगता है खाना खाना बनाना और उनको म्यूजिक अच्छा लगता है, तो हमने सोचा वाई नॉट कोलैबोरेट टुगेदर एंड मेक दिस डे बिग एंड मेमोरेबल, बिकॉज वही लॉन्च गाना हो रहा है, सीडी आ रहा है, वही लॉन्च रेस्टोरेंट का हो रहा है, सो मजा नहीं आता है, खाने के साथ साथ गाना भी चलना चाहिए हैंड इन हैंड, सो वी हैव लॉन्च्ड एंड कोलैबोरेटेड टुगेदर, सो दैट्स द होल थिंग, सो आप प्लीज पेपर एंड पाइंट को भी विश कर दीजिए। तो पेपर एंड पाइंट के लिए बस मैं यही बोलना चाहूंगा, आपका लॉन्च हो रहा है आज, आपका भी लॉन्च है और लीजा के सॉन्ग का भी लॉन्च है, तो मैं आप दोनों को बधाई देना चाहूंगा ढेरों की, आपका जो ये रेस्टोरेंट है वो बहुत अच्छे से चले और सब लोग एंजॉय करें, थैंक यू सो मच, लव यू। सो आई लाइक टू विश लीजा ऑल द वेरी बेस्ट, हर फर्स्ट सिंगल इज बीइंग रिलीज टुडे, लव डोंट गॉसिप थिंग, एंड आई एम वेरी हैप्पी ये जो एसोसिएशन है उसका पेपर एंड पाइंट के साथ, सो हियर इज विशिंग पेपर एंड पाइंट एंड लीजा मलिक ऑल द वेरी बेस्ट, थैंक यू सो मच, थैंक यू। विद द पेपर एंड पाइंट क्या विशेस देना चाहिए? देखिए लीजा जी ओवरऑल इतनी टैलेंटेड है कि शी इज़ अ पावर पॉप परफॉर्मेंस आई थिंक सो, बिकॉज शी इज़ अ वेरी वेरी ब्रिलियंट सिंगर, अलॉन्ग विद दैट शी इज़ अ वेरी गुड परफॉर्मर ऑल्सो, तो माई बेस्ट विशेज ऑलवेज विथ हर, तो मैं लोगों से यही निवेदन करूँगा, ये रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ उसके सारे वीडियोज़ को लाइक और शेयर करिए। Lisa anyway has a very interesting style of creating her own, you know, spicy magic to almost every attempt. This is, I'm sure, is going to be equally spicy, and at just the apt place, pepper and pine. That's the reason she needed a pepper and absolutely. Pint. So looking forward, I hope it's going to be as peppery, as pintish, as spicy as Lisa herself. Wishing her all the best. Shant has already said it all. My best wishes to the new place, Pepper and Pint, and all the best to Lisa. She's a dear friend. So I hope her album rocks. Thank you. Thank you so much. मैं तो सब तो पहला तो मेरी फ्रेंड है, मेरी बड़ी अलीजा मलिक, उन्होंने बहुत बहुत मुबारक वो नवे गाने लिए, और दूसरी गल पेपर एंड पाइंट का भी अज लॉन्च है, उन्होंने भी बहुत बहुत मुबारक, रब करे गाना भी सुपर हिट हो और जगह भी बहुत चले, थैंक यू, ओके जी, डन। इज मेकिंग पेपर एंड पाइंट मोर हैपनिंग, बिकॉज एक तो उनका जो सिंगल आउट हो रहा है लव डजंट कॉस्ट अ थिंग, आप सबने प्यार किया है कि नहीं किया है? नहीं किया, किया प्यार के लिए सिर्फ प्यार चाहिए और कुछ नहीं, इट डजंट कॉस्ट अ थिंग, सो आई विश लीजा एंड पेपर एंड पाइंट ऑल द वेरी बेस्ट, इट्स अ डबल वेमी फॉर अस, प्यार बांटते चलो, दैट्स ऑल आई हैव टू से, थैंक यू सो मच। यार पता है क्या है ना कि कई चीज़ें ऐसी होती है लाइफ में आप कर लेते हो बहुत टाइम बाद में लॉन्च होती है, और ये बड़ा कोइंसिडेंस है कि ये मेरा लीजा जो मेरी फ्रेंड है उसका सॉन्ग और जो मेरा शो है राम सिया के लवकुश वो मतलब एक ही वीक में रिलीज़ हुआ है, मुझे बिल्कुल एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि ये अभी रिलीज़ हो जाएगा, बट अभी हो रहा है, तो बस मैं लीजा को कॉन्ग्रेचुलेशन मेरी तरफ से मतलब मैं उसको दिल से बधाई देना चाहता हूँ, क्योंकि किसी के लिए पहला सॉन्ग खुद का और वो भी पंजाबी मिक्स या आप कुछ भी बोल सकते हो वो होना एक बहुत बड़ी बात होती है, और जैसे कि मेरा शो आया वो एक अलग मतलब उसका जॉनर बिल्कुल अलग है, ये सॉन्ग बिल्कुल अलग है, तो हम इन दोनों को कंपेयर ना करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वो राम है और यहाँ पर एक सॉन्ग है, तो बस ये उसको कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहूँगा बहुत बहुत, और आप सब व्यूअर्स को बोलना चाहूँगा कि राम सिया के लोग कुछ देखिए कलर्स पर 8:30 बजे, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं लाइफ में जो हमें पता नहीं होती है, और वही चीज़ों को उसमें दिखाने की कोशिश की गई है, और आई होप आपको मज़ा आएगा, लोग उसको देख ही रहे हैं सर कंटिन्यूअसली, और एपिसोड में जो था कमल का एपिसोड था जी, लोगों ने रीमेक भी देखा, उसका जो टेलीकास्ट होता है मॉर्निंग में वो भी देखा है काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं लोग, क्या कहना चाहेंगे इसके बाद? बस मैं आप सबको हाथ जोड़ के बधाई देना और थैंक यू बोलना चाहूँगा कि आप हमें इतना प्यार दे रहे हो, और जैसा कि ये सब्जेक्ट है राम, मतलब हम जब बचपन में पैदा होते हैं तभी हमें पता लग जाता है कि राम क्या है, क्योंकि हमारे पेरेंट्स शायद हमारे नाना नानी दादा दादी उठते हैं सुबह तो बोलते हैं राम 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 राम, तो राम का नाम तो हमने बचपन से सुना है, बट राम की कहानी हमने सिर्फ दिवाली होने तक देखी है, और दिवाली के बाद में क्या होता है वो मोस्टली लोगों को नहीं पता, किसी को लगता है कि सीता को वनवास भेज दिया गया था और ऐसा क्या हुआ था, जबकि रियलिटी कुछ और है, और जो हमने दिखाई है पहले एपिसोड में आप सबने देखा, मेरे को आप सबके बहुत सारे मैसेजेस आए इंस्टाग्राम पर मेरे ईमेल आईडी पर, तो बस मैं आप सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा और ये कहना चाहूँगा बस आप देखते रहिए, क्योंकि ऐसी कई चीज़ें जो रामायण में
छुपी हुई हैं या वो कभी हमने शो बनाते हुए तो उस पर ध्यान नहीं दिया गया, हमने उन सब सब्जेक्ट को उठाया है जो रामायण में है, और बस आप सबको बोलना चाहूँगा आप देखिए और हमें ऐसे प्यार देते रहिए। जी क्या क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिले? कॉम्प्लीमेंट्स ये मिले क्योंकि एज एन एक्टर मेरे लिए एक थोड़ा सा टफ काम था, क्योंकि एक्टिंग में 9 रस होते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि जब मैंने कृष्ण प्ले किया था तो कृष्ण के पास ऐसी मर्यादा होती है कि वो सब कुछ प्ले कर सकता है, बट अगर मैं बात करता हूँ राम की तो राम अपने आप में बहुत मैच्योर है, कंपोज है, काम है और अपने सारे इमोशन को कंट्रोल करके रखते हैं और यही उन्हें बनाता है मर्यादा पुरुषोत्तम राम। तो मेरे सामने जो चैलेंज था वो ये था कि 9 रस दिखाने बट कंट्रोल, आपको घोड़ा दौड़ाना आता है बट उसे कंट्रोल करना नहीं आता एक स्पीड पे, तो वो बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है और मैंने उसी को एक्सेप्ट किया। और जो आप मेरे इमोशन भी देखेंगे कि मतलब अगर मेरे को अगर मैं रो रहा हूँ तो मेरी आँख से आंसू गिरेगा नहीं बट आँख में होगा, हंस रहा हूँ तो मेरी स्माइल दिखेगी बट पेन दिखेगा, तो ये सारे कंट्रोल इमोशन को मैं भी ट्राई कर रहा हूँ कैसे एक्सप्लोर करूँ, और मुझे नहीं पता था कि मुझे इतना सारा प्यार मिलेगा। बहुत लोगों के मैसेजेस आए, बड़े बड़े लोगों के भी मैसेजेस आए मेरे पास जिन्होंने मुझे बोला कि यार यू डन ए फैंटेस्टिक जॉब, बट अभी मेरे लिए जॉब खत्म नहीं हुआ, अभी तो जॉब स्टार्ट हुआ है और मैं कोशिश करूंगा कि करता रहूं। कॉम्प्लीमेंट्स में क्या मिले हैं? अभी वो सब तो मैंने आपको बता ही दिया, हाँ वही मैंने बताया कि इस तरह का कंट्रोल एक्टिंग करना मतलब इट्स रियली टफ, और वही मुझे उन्होंने उसी के लिए मुझे अप्रिशिएशन दिया और इतना अप्रिशिएट किया, बस मैं उनको थैंक यू बोलना चाहूँगा हाथ जोड़ के, आप सबका धन्यवाद, बस आप सबका प्यार ही मुझे मतलब इस लेवल पर करने के लिए मजबूर करता है कि मैं हर एक सीन में अपनी पूरी जान डाल दूँ, बस वही करूँगा और एंड तक वही करता रहूँ। जी कितना प्रिपेयर, एक एक्टर के लिए प्रिपरेशन एवरी डे चलती रहती है, कई बार वो प्रिपेयर करता है सीन लेकिन जब सेट पे पहुंचता है माहौल देखता है सारा एनवायरनमेंट देखता है अपने आर्टिस्ट के साथ रहता है तो वो प्रिपरेशन उसकी और अधिक मतलब उसे प्रिपेयर करने की ज़रूरत और ज़्यादा पड़ जाती है, क्योंकि गिव एंड टेक वाला गेम होता है सारा, एक एक्ट्रेस या एक एक्टर अपने को एक्टर को क्या इमोशन दे रहा है और वो क्या उसे रिसीव कर रहा है, उसके बाद जो सीन निकल गया था बहुत अच्छा होता है, और यही हुआ मैं और शिव्या भी बहुत अच्छी मेरी को एक्ट्रेस है और वो भी बहुत मेहनत करती है और हम दोनों की मेहनत जब मिलती है तो आई थिंक वो आपने पहले एपिसोड में देखा होगा, तो बस वही सारी मेहनत है और जो चीज़ बनती है वो मेरे को लगता है सेट पे सीन करते वक्त बनता है और बस हम वही ट्राई करते हैं कि कैसे बने। अभी माइंड में ये चल रहा है कि और भी आने वाले ऐसे अध्याय हैं जिसमें राम को बहुत कुछ चीज़ें ऐसी दिखानी है जो अभी तक हमने देखा नहीं, क्योंकि सबने राम को बड़ा स्माइल करते हुए प्ले किया है और मैं चाह रहा हूँ कि इसमें मैं अपने 9 के 9 इमोशन दिखाऊँ आपको सारे, बस वही सब कोशिश करूँगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू।